बच्चों देखो आज के हमारे शो में देखो कौन आया है। ज़ूटोपिया के कैरेक्टर्स और मिकी माउस के कैरेक्टर्स। वाओ बच्चों, ये देखो आज के शो में तो बहुत मजा आने वाला है। ये देखो हम इन कैरेक्टर्स को एक एक करके इन पानी में डालेंगे। वाओ ये देखो बच्चों, हमारे पानी में तो एक पुलिस बोट है और उसके ऊपर दो के तीन गेस्ट आए हुए हैं। ये तो हमारा शो देखने के लिए आए हुए हैं। वाओ बच्चों, लगता है आज के शो में बहुत मजा आने वाला है। और ये पास तो थाइनोस है। ये लो थाइनोस, क्या आप हमारा शो देखोगे? यस, मैं आपका शो देखने के लिए ही आया हूँ। ओके, और वो देखो हमारे पास बच्चों और भी सुपर हीरोज हैं। हमारे पास बैठा है आयरन मैन, स्पाइडरमैन और मिनी बैटमैन। वाह, हमारे पास तो बेंटन एलियन भी है। वाह बच्चों, आज का शो तो बहुत मजे का होने वाला है। और ये देखो हमारे पास चीता कार और फेरारी भी है। ओह माय गॉड, हमारे पास एक स्नेक भी है। तो चलो बच्चों अपना शो शुरू करते हैं। हम एक एक करके इन कैरेक्टर्स को गाड़ियों के ऊपर पानी में लेकर जाएंगे। देखते हैं कौन सा कैरेक्टर पहले जीतेगा, कौन सा पहले जाएगा। तो सबसे पहले हम भेजते हैं बच्चों वाह मिकी माउस के इस कैरेक्टर को। हाँ तो हीरो, तुम किस पर जाओगे? मैं जाऊंगा अपनी इस रेड रेड बाइक पर। ओके, तो हम आपको बिठाते हैं आपके रेड बाइक पर। और आर यू रेडी? यस, मैं रेडी हूँ। तो चलो बच्चों, हम इस रेड बाइक को पानी के अंदर भेजते हैं। वाओ ये देखो बच्चों, ये तो बहुत ज्यादा स्पीड से गया और मजे से पानी में नहा रहा है। वाओ, अब हम भेजेंगे ज़ूटोपिया के एक कैरेक्टर को। बच्चों बताओ हम इन तीनों में से किसको भेजें? हम भेजते हैं इसको, ऑरेंज वाले कैरेक्टर को। ऑरेंज वाले कैरेक्टर, आप हमें बताओ आप किस गाड़ी पर जाना चाहोगे? मैं जाना चाहूंगा फरारी, रेड फरारी मुझे बहुत पसंद है। ओके, हम बोलते हैं रेड फरारी। ये देखो हमारे पास एक प्यारी सी रेड फरारी है। चलो रेड फरारी के ऊपर आप सवार हो जाओ और हम आपको भेजेंगे पानी के अंदर। लेट्स गो टू द पूल। वाओ ये तो बहुत ही मजे से गया। लगता है ये वाली रेस ज़ूटोपिया का कैरेक्टर जीत गया है। तो चलो अब हम भेजते हैं नेक्स्ट मिकी माउस के कैरेक्टर को। हम भेजते हैं ओरिजिनल मिकी माउस को। मिकी माउस, आप किसके साथ जाना हुए? मुझे ना मॉन्स्टर कार्स बहुत पसंद है, मैं मॉन्स्टर कार पर जाऊंगा। ओके, तो हम बताओ आप हमें कौन सी मॉन्स्टर कार पर जाओगे? ये देखो बच्चों, हमारे पास हॉर्स मॉन्स्टर कार है, हमारे पास ड्रैगन मॉन्स्टर कार्स हैं, हमारे पास तो बहुत ही ज्यादा मॉन्स्टर कार्स हैं। आप किस पर जाओगे? मैं जाऊंगा येलो बुल कार पर। वाह बच्चों, बुल कार येलो, वाह कितनी प्यारी गाड़ी है। चलो तो आप येलो बुल कार के ऊपर रेडी हो जाओ और हम आपको भेजते हैं पूल में। वाह ये देखो बच्चों, ये तो बहुत मजा आया। क्या हमारे गेस्ट एंजॉय कर रहे हैं? यस, हमें बहुत मजा आया है। ओके ओके, तो चलो अब हम भेजते हैं किसी और कैरेक्टर को। अब हम भेजते हैं मिकी माउस के, ज़ूटोपिया के। हम भेजेंगे ज़ूटोपिया के कैरेक्टर को। ज़ूटोपिया के कैरेक्टर, आप हमें बताओ किस गाड़ी पर जाना चाहोगे? मैं जाना चाहूंगा चीता कार पर। ओ वाह, क्या सिलेक्शन है आपकी गाड़ी की। ये तो मेरी बहुत फेवरेट चीता कार है। चलो आप चीता कार पर बैठ जाओ और हम आपको भेजते हैं पूल में। क्या तुम रेडी हो? देखते हैं आपको डर लगेगा कि नहीं। ओह ये तो बहुत स्पीड में पानी में गई है। वाह, अरे हल्क, क्या आपको हमारा शो का मजा आ रहा है? यस, मुझे आपके शो का हमेशा मजा आता है। और थैंक यू हल्क, थैंक यू थैंक यू। चलो बच्चों, अब हम भेजते हैं मिकी माउस के इसी और कैरेक्टर को। ये देखो ये कितना क्यूट है। इसको जब पानी में लेकर जाएंगे, ये तो डक है, ये तो बड़ा एंजॉय करेगी। तो हम डक को लेकर जाते हैं येलो कलर के मिनी ट्रक के ऊपर। वाह, चलो ट्रक, येलो कलर के मिनी ट्रक के ऊपर सवार हो जाओ और हम आपको भेजेंगे पानी में, वाटर पूल में। वाह, ओ यार, इसने तो उसको धोखा दे दिया। वाह ये देखो हमारे डेक भी चला गया है। और ये देखो बच्चों, हमारे पास एक ग्रीन कलर की प्यारी गाड़ी है। इस गाड़ी को अकेले भेजते हैं। क्या तुम वाटर पूल में जाने के लिए रेडी हो? यस, मैं रेडी हूँ, मैं तो ऑलवेज रेडी हूँ। ओके, चलो भेजते हैं इसको वाटर पूल में। वाओ बच्चों, ये तो बहुत ही ज्यादा स्पीड में गई है। ओ माय गॉड। तो चलो हमारा ज़ूटोपिया का आखिरी कैरेक्टर रह गया है। इसको हम भेजेंगे किसी अच्छी गाड़ी पर। हमारे पास मॉन्स्टर कार्स हैं और हमारे पास है एक ये विंटेज लग्जरी कार। वाह बच्चों, ये देखो कितनी प्यारी कार है। ओ माय गॉड, ये देखो इसके तो डोर्स भी क्लोज होते हैं। हम भेजेंगे इसको इसी के ऊपर। वाह, चलो ज़ूटोपिया, आर यू रेडी? यस। ओ यार, हमारे ज़ूटोपिया के कैरेक्टर्स को गाड़ी में धोखा दे रही है। ओ माय गॉड, अब हम भेजेंगे मिकी माउस के मिनी डॉग को। मिनी डॉग, आप तो जाओगे डॉगी कार पर, क्योंकि आप डॉग हो। तो ये देखो हमारे पास मॉन्स्टर डॉगी कार भी है। ओके, तो चलो हम आपको भेजेंगे मॉन्स्टर डॉगी कार के ऊपर। वाह
1 2 3 गो। ओ ये तो कलाबाजियां गाते हुए गए हैं बच्चों। और ये देखो हमारे पास मिकी माउस की मिनी कैरेक्टर है। अरे बेबी गर्ल, तुम किसके साथ जाना चाहोगे? अरे मुझे किसी गाड़ी पर भेज दो, मुझे पानी में जाने का बहुत शौक है। ओके ओके ओके, चलो हम आपको भेजते हैं ग्रीन कलर की मॉन्स्टर कार पर। वाह कितना मजा आएगा। ये देखो बच्चों, आर यू रेडी? 1 2 3 गो। अरे बच्चों, ये क्या हो रहा है हमारे बेचारे कैरेक्टर्स के साथ? तो ये धोखा कर रही हैं गाड़ियां। कितनी गंदी गाड़ियां हैं। ये देखो हमारी फिश मॉन्स्टर कार है, इसको अकेले भेजते हैं, देखते हैं ये फिर क्या करेगी। वाह ये देखो, ये अकेले तो बड़े मजे से जा रही हैं और हमारी सारी गाड़ियां एक दूसरे के साथ टच हुई हुई हैं। और हमारे ये कैरेक्टर्स कितना एंजॉय कर रहे हैं हमारा शो। वाह चलो बच्चों, अब हम इन दो गाड़ियों की आपस में रेस लगवाते हैं, देखते हैं इनमें दोनों में से पहले कौन जाएगा पानी के अंदर। 1 2 3। ओह माय गॉड, ये देखो बच्चों कितनी ज्यादा स्पीड में गई हैं। और लेकिन हमारा अब भी एक मिकी माउस का कैरेक्टर प्यारा डक्कू खाली रह गया है। इसको भी हम भेजते हैं किसी, ओ हम इसको भेजते हैं साइबर ट्रक के ऊपर। वाह बच्चों कितना मजा आएगा, साइबर ट्रक के ऊपर जाएंगे ये तो। 1 2 3 गो। वाह ये देखो, ये तो कितने मजे से गए हैं साइबर ट्रक में। और बच्चों, हम इन दो मॉन्स्टर कार की रेस ना लगवा लें। हमारे पास हॉर्स है और हमारे पास हॉट व्हील्स की कार है। देखते हैं इन दोनों में से पानी में कौन पहले जाएगा। इनकी रेस लगवाते हैं। 1 2 3 गो। वाह बच्चों, हमारी हॉट व्हील्स कार हॉर्स कार से जीत गई है। वाह ये देखो, हमारे पास रेड कलर का ट्रक और ऑरेंज कलर की लग्जरी कार है। इनकी रेस लगवाते हैं। ये तो हमेशा बहुत स्पीड से पानी में जाती हैं। देखते हैं पहले कौन जीतेगा। ओ इनकी रेस तो बराबर हो गई। ये तो बहुत ज्यादा स्पीड में पानी में गई हैं। अरे स्नेकू, क्या पानी में जाना चाहोगे? ना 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 ना, मुझे पानी से बहुत डर लगता है, मैं तो कभी ना जाऊं पानी में। चलो इट्स ओके। वाह ये देखो बच्चों, हमारे पास एक बहुत ही लग्जरी स्पोर्ट्स कार है। क्या स्पोर्ट्स कार को पानी में जाना चाहिए? यस जाना चाहिए। देखते हैं ये पानी में कैसे जाएगी। ओ वाह ये तो बहुत ही ज्यादा स्पीड में गई है पानी में। वो देखो बच्चों, हमारे पास दो और कार मिली हैं। हमारे पास है हॉट व्हील्स कार नंबर 7 एंड नंबर 40। बताओ इन तीनों में से दो किसकी रेस लगवानी चाहिए? मुझे लगता है इन दोनों की रेस लगवाते हैं। चलो नंबर 40 और नंबर 7 में से पहले कौन जाएगा? ओ वाह नंबर 7 जीत गया है। ये देखो हमारे पास हॉट व्हील्स कार है। चलो तुम भी पानी में जाओ। वाह तो बच्चों, आप हमें बताओ आपको हमारा ये शो कैसा लगा। और थैनोस भाई, आपको हमारा शो कैसा लगा? और यस आई एंजॉयड इट वेरी मच। मुझे बहुत मजा आया। और आपको? यस हमें भी बहुत मजा आया। और थैंक यू। और हम आपको बेटा, मुझे भी आपका शो हमेशा पसंद आता है। थैंक यू थैंक यू। वाह वो देखो, हमारे सुपर हीरोज भी बैठे हैं बच्चों। तो हम आपको मिलते हैं अगली वीडियो में बड़े ही अच्छे सरप्राइज के साथ। बाय बाय।